الرحيم والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينذرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. اور اللہ تعالیٰ ہی نے اپنی پیدا کی ہوئی چیزوں سے تمہارے لیے سائے پیدا کیے اور پہاڑوں میں تمہارے لیے پناہ گاہیں بنائیں اور تمہارے لیے ایسے لباس پیدا کیے جو تمہیں گرمی سے بچاتے ہیں اور ایسے لباس جو جنگ میں بھی تمہیں محفوظ رکھتے ہیں. اس طرح وہ اپنی نعمتوں کو تم پر مکمل کرتا ہے تاکہ تم فرما بردار رہو. پھر بھی اگر یہ کافر منہ موڑتے ہیں تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری ذمہ داری صرف اتنی ہے کہ واضح طریقے پر پیغام پہنچا دو. یہ لوگ اللہ کی نعمتوں کو پہچانتے ہیں پھر بھی ان کا انکار کرتے ہیں اور ان میں سے اکثر لوگ شکر نہ شکرے ہیں. اس دن کو یاد رکھو جب ہم ہر ایک امت میں سے ایک کو کھڑا کریں گے. پھر جن لوگوں نے کفر اپنایا تھا وہ انہیں عذر پیش کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور نہ ان میں سے اور ان سے یہ فرمائش کی جائے گی کہ وہ توبہ کریں. اور جب یہ ظالم عذاب کو آنکھوں سے دیکھ لیں گے تو اس عذاب کو نہ ہلکا کیا جائے گا اور نہ ان کو مہلت دی جائے گی. اور جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا تھا جب وہ اپنے گڑھے ہوئے شریکوں کو دیکھیں گے تو کہیں گے کہ اب اے ہمارے پروردگار یہ ہیں وہ شریک جن کو ہم تجھے چھوڑ کر پکارا کرتے تھے. اس موقع پر وہ گڑھے ہوئے شریک کا ان پر بات پھینک ماریں گے کہ تم بالکل جھوٹے ہو اور وہ اس دن اللہ تعالیٰ کے سامنے فریاد کر کے یوں بولنے لگیں گے اور جو بہتان وہ باندھا کرتے تھے اس کا انہیں کوئی سراغ نہیں ملے گا. جن لوگوں نے کفر اپنا لیا تھا اور دوسروں کو اللہ کے راستے سے روکا کرتے تھے ان کے عذاب پر پھر ہم مزید عذاب کا اضافہ کرتے رہیں گے کیونکہ وہ فریاد مچایا کرتے تھے اور وہ کیونکہ وہ فساد مچایا کرتے تھے. اور وہ دن بھی یاد رکھو جب ہر امت میں ایک گواہ انہی میں سے کھڑا کریں گے اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمہیں ان لوگوں کے خلاف گواہی دینے کے لیے کھڑا کریں گے اور ہم نے تم پر یہ کتاب اتار دی ہے تاکہ وہ اپنے بات
ताकि वो हर बात को खोल खोल कर बयान कर दे। और ये किताब कुरान पाक मुसलमानों के लिए हिदायत है और रहमत है और खुशखबरी का सामान है। सूरह नहल की 81 से लेकर 89 नंबर तक की आयात आपके सामने पढ़ी गई है। इन आयात में अल्लाह ताला ने बहुत सारी नियामतों का जिक्र किया है और कुफार की बदमाशी को और उनके शिर्क और कुफ्र को बयान किया है। सबसे पहली आयत करीमा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की पैदा की हुई चीज़ों में से तुम्हारे लिए साए पैदा किए। ये जो बादलों का साया है, दरख्तों का साया है, ये भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है कि जब आदमी को परेशानी होती है, गर्मी होती है, तो सायों में जाकर के पनाह लेते हैं। ये साया भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और पहाड़ों में तुम्हारे लिए पनाह गाहें बनाई और तुम्हारे लिए ऐसे लिबास पैदा किए जो तुम्हें गर्मी से बचाते हैं। ये लिबास देखिए अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला ने इस लिबास को इसलिए पैदा किया ताकि तुम गर्मी से बच सको। यहाँ पर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि यहाँ पर सिर्फ गर्मी का जिक्र किया गया है कि लिबास गर्मी से बचाता है, तो क्या सर्दी नहीं होती? सर्दी से नहीं बचाता क्या? तो जवाब इसका ये दिया है, सर्दी से भी बचाता है, गर्मी से भी बचाता है। लेकिन चूंकि ये कुरान पाक अरब के माहौल को देख करके नाजिल किया गया है और अरब में ज़्यादा गर्मी होती थी, सर्दी नहीं होती थी, बर्फबारी या सर्दी वगैरह का वहाँ निशान नहीं था, गर्मी होती थी, तो अल्लाह ताला ने उस माहौल को देख कर यहाँ बयान किया है कि हम कपड़े को इसलिए हमने पैदा किया ताकि तुम गर्मी से बच सको। तो अल्लाह ताला ने दूसरी जगह पर भी इसको फरमाया है कि लिबास का मकसद सर्दी से भी बचाना है, गर्मी से भी बचाना है। और इसके अंदर एक मजमून ये बयान किया गया, जो आयतें पढ़ी गई उन आयतों में एक मजमून ये बयान किया गया, कुफार और मुशरिकीन कयामत के दिन बुतों को देख करके अल्लाह ताला से कहेंगे, या अल्लाह ये बुत जिसकी हम तुझको छोड़ करके पूजा करते थे, हम तुझको छोड़ करके पूजते थे इनको, तो अल्लाह ताला कहेंगे तू झूठा है कमबख्त। और एक मजमून ये बयान किया गया कि कयामत के दिन काफिरों को, मुशरिकों को डायरेक्ट जहन्नम के अंदर नहीं भेज देंगे कि चलो तुम दुनिया में कुफ्र करते थे, शिर्क करते थे, इसलिए तुमको हम जहन्नम के अंदर डाल देंगे, नहीं ऐसा नहीं करेंगे। बल्कि चूंकि वो अदल व इंसाफ का दिन होगा और अल्लाह ताला का इंसाफ सबसे बढ़ा हुआ है, अल्लाह ताला किसी के साथ जुर्म ज्यादती नहीं करेंगे, ना इंसाफी नहीं करेंगे। अगर अल्लाह ताला चाहें तो काफिरों को, मुशरिकों को, हमको भी जहन्नम के अंदर बगैर हिसाब किताब के डाल दें, लेकिन अल्लाह ताला इतमाम हुज्जत यानी दलील और हुज्जत के कायम करने के बाद अल्लाह ताला जहन्नम के अंदर या जन्नत के अंदर डालेंगे, यूं ही ऐसा नहीं डाल देंगे जहन्नम के अंदर काफिरों को। क्यों? जहन्नम बहुत खतरनाक जहन्नम ठिकाना है और जहन्नम बहुत बुरी जगह है, तो चूंकि जहन्नम में काफिरों को, मुशरिकों को हमेशा हमेशा रहना है, उससे निकलना उसको नहीं होगा, तो अल्लाह ताला उसकी जबान को बंद कर देंगे और सारे इंसाफ के तकाजों को अल्लाह ताला पूरा करेंगे। अल्लाह ताला जब काफिरों को बुलाएंगे और कहेंगे कि तुमको नबी तुम्हारे लिए, तुम्हारी हिदायत के लिए हमने नबियों को भेजा था जो हमारी जो है हिदायत को और पैगाम को तुमको बताते थे, तो तुमने क्यों नहीं माना, तो वो लोग इनकार कर देंगे और कहेंगे या अल्लाह हमारे पास तो कोई डराने वाला आया ही नहीं था, कोई नबी हमारे पास तो आए नहीं, हमारे पास कोई नहीं आया। तो अल्लाह ताला तमाम नबियों को, उनकी उम्मतों को, जो मुनकिर उम्मत थी उन उम्मतों के ऊपर तमाम नबियों को एक एक करके अल्लाह ताला पेश करेंगे, तमाम नबियों को, हजरत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी पैगंबर हैं 124,000 तमाम पैगंबरों को अल्लाह ताला जमा करेंगे और जमा करके उनसे पूछेंगे कि मैंने तुमको दुनिया के अंदर भेजा था या नहीं भेजा था, और अगर भेजा था तो तुमने मेरा पैगाम पहुँचाया था या नहीं पहुँचाया था। तो तमाम नबी कहेंगे या अल्लाह आपने हमको दुनिया के अंदर लोगों के हिदायत के लिए भेजा, हमने लोगों को कुफ्र से, शिर्क से, झूठ से, बुराई से हमने रोका, लेकिन ये लोग हमारी बात मानने के लिए राजी नहीं हुए, इन लोगों ने हमारी बात नहीं मानी, तो हमने तो आपका पैगाम पहुंचा दिया था, तो
तो अल्लाह ताला उनसे पूछेंगे काफिरों से कि ये नबी तो कह रहे हैं कि तुम्हारे पास अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए इनको भेजा था और तुम कह रहे नहीं भेजा था, तो वो कहेंगे कि अच्छा कोई सबूत लाइए हमारे खिलाफ कि इन नबियों को आपने भेजा था। तो अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को पेश करेंगे। इस उम्मत की कितनी बड़ी फजीलत और कितना बड़ा मकाम है कि अल्लाह ताला तमाम नबियों का जब मुशरिकीन इनकार कर देंगे तो अल्लाह ताला बतौर सबूत के इस उम्मत मुहम्मदिया को अल्लाह ताला पेश करेंगे और पेश करके पूछेंगे बताओ ये जो नबियों को भेजा गया था दुनिया में सही है या नहीं है। तो तमाम उम्मत मुहम्मदिया के लोग कहेंगे या अल्लाह इन नबियों ने आपका पैगाम उन लोगों तक पहुंचा दिया था जिन लोगों के लिए आपने इनको भेजा था, उन नबियों ने पूरा पूरा पैगाम आपका पहुंचा दिया था। तो वो लोग कहेंगे काफिर लोग मुशरिक लोग कि या अल्लाह ये लोग तो हमारे हजारों साल बाद पैदा हुए, हमारे जमाने में ये लोग थे नहीं, इनको मेरे बारे में कैसा मालूम। तो अल्लाह ताला पूछेंगे उम्मत मुहम्मदिया से कि तुमको कैसा मालूम हुआ, तुम तो हजारों साल बाद में पैदा हुए, तुमको कैसा इसका इल्म हुआ। तो उम्मत मुहम्मदिया कहेगी या अल्लाह मेरे पास आपने एक पैगंबर भेजा था, एक रसूल और एक नबी भेजा था, उसके ऊपर आपने कुरान नाजिल किया था, उस कुरान के जरिए उस नबी के जरिए मुझको मालूम हुआ कि आपने हर जमाने में हर दौर में नबियों को भेजा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से सिलसिला शुरू हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आपने नबियों को भेजा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आपने नबूवत को ख़त्म कर दिया। हमको मालूम है कुरान के अंदर इसको बताया गया और हमारे नबी की ज़बान से हमको मालूम हुआ। तो अल्लाह ताला फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करेंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसकी शहादत देंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात याद आई, हज्जतुल वदा के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से पूछा था कि सहाबा किराम बताओ मैंने खुदा का पैगाम पूरा पूरा पहुँचा दिया क्या, अल्लाह ताला का पैगाम जो जिम्मेदारी मुझको अल्लाह ताला ने देकर भेजा था उस जिम्मेदारी को हमने निभाया नहीं निभाया। तो तमाम सहाबा किराम ने एक जमान होकर के कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने खुदाई पैगाम को हुस्न व खूबी के साथ पहुंचा दिया, उसके अंदर कोई कमी बेशी नहीं हुई, आपने हुस्न व खूबी के साथ उन पैगामात को पहुंचा दिया, उसके अंदर कोई कमी नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ उंगली उठाई और फरमाया या अल्लाह तू गवाराना मैंने तेरा पैगाम तेरी जो है मखलूक तक और लोगों तक मैंने तेरा पैगाम पहुंचा दिया, या अल्लाह तू गवाह राना। सहाबा किराम को भी गवाह बनाया और अल्लाह ताला को भी गवाह बनाया ताकि कयामत के दिन ये लोग मेरे हक में गवाही दें मैंने खुदा का पैगाम पहुंचा दिया। फिर आखिरी आयत करीमा जो पढ़ी गई है उस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने कुरान को मुसलमानों के लिए हिदायत का जरिया फरमाया है, बशारत का जरिया फरमाया है, ये मुसलमानों के लिए और काफिरों के लिए तो तंबीह है, के लिए बशारत है, खुशखबरी है ये कुरान कि इसके अंदर जो है अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा किया है, जहन्नम से रोका है, तो मुसलमान इन चीज़ों से रुकता है और जिन चीज़ों के करने का हुक्म दिया उन चीज़ों को करता है। तो मुसलमानों के लिए कुरान बशारत है और काफिरों के लिए ये क्या है, तंबीह है कि देखो तुम मान लो, मानने का वक्त आ गया। आज नज़र में चूँकि शुगर बढ़ गई है, नज़र ज़रा ठीक से दिख भी नहीं रहा है, ठीक से तर्जमा भी नहीं किया गया है, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमारी गलतियों को माफ़ करे, सुनने ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत।